हेलो एवरीवन, दिस इज सलमान फिरोज। आई एम एन एक्सरसाइज फिजियोलॉजिस्ट एंड काइरोप्रैक्टर। आज की इस वीडियो में मैं आपको एडजस्टमेंट दिखाने वाला हूं एक रेसलर की। ये जी इनका नाम है फरीद साहब और ये पाकिस्तान के नेशनल रेसलिंग टीम के कोच हैं। ये हमारे पास अक्सर एडजस्टमेंट के सेशन लेने आते हैं। वैसे नहीं किसी किस्म का लो बैक पेन, नेक पेन कोई इशू नहीं है, लेकिन ये अपनी जनरल वेल बींग के लिए हमारे पास आए हैं, अपने पोस्चरल असेसमेंट के लिए, वैल्यूएशन के लिए, उसके एडजस्टमेंट के लिए। तो देखते हैं इनका सेशन, वीडियो एंड तक लाजमी देखिएगा। अच्छा जी, सबसे पहले हम इनकी स्ट्रक्चरल अलाइनमेंट देखते हैं। ये लेटे हैं उल्टे ना पेट के बल, और इनकी जो लेफ़्ट लेग है ये शॉर्ट है एज़ कम्पेयर टू राइट लेग। और अगर हम इसे ऐसे फोल्ड करते हैं ये अनइवन है। जैसे हम इसको हिप के पास लेके जाते हैं और ये अब लेफ़्ट लेग लॉन्ग हो गई है, राइट लेग शॉर्ट हो गई है। अच्छा, ये चीज़ ये डिपिक्ट करती है कि इनकी जो लेफ़्ट पेल्विस है ये जो है ना प्रॉपर अपनी अलाइनमेंट में एडजस्ट नहीं है। तो हम जनाब इनका पेल्विस एडजस्ट करेंगे। फरीद भाई, आपका पैंतरा कौन सा है खड़े होने का? अगला राइट वाला। अच्छा, राइट वाला पैंतरे का मतलब ये रेसलिंग में ये वाली लेग्स ज़रा पावर लेग इनकी आगे रखते हैं, और ये पीछे रखने की वजह से ये वाले मसल जो है ना टाइट हो गए, जिसकी वजह से न्यूरोलॉजिकली मसल टाइट रहता है और ये लेग शॉर्ट रहती है। थोड़ा सा हिप को मोबिलाइज कर रहे हैं। अच्छा, सिर्फ हमने हिप को मोबिलाइज की और ये लेग लेंथ हमारी जो है ना बैलेंस पे आ गई। इसे फोल्ड करते हैं, इट स्टेज द सेम। सिग्निफिकेंट जो है ना फ़र्क इस वजह से पड़ा फ़ौरन के बीइंग अ रेसलर ये अपनी इस लेग के इनके मसल ज़्यादा टाइट रहते हैं, ये हिप ज़्यादा टाइट रहते हैं। तो अब ज़रा हम ऊपर स्ट्रक्चर को बैलेंस करते हैं थोड़ा सा। इस टेस्ट को हम कहते हैं बेसिकली डियर फील्ड टेस्ट। ये मैं एक एक वर्टिब्रा को पैल्पेट करके चेक कर रहा हूँ कि इसमें मोबिलिटी कम है, और ये वाला जो वर्टिब्रा है इट इज़ अ लिटिल बिट स्टक। लंबा सांस बाहर, ठीक है। हम इनकी फर्स्ट 4 रिब्स को ज़रा एडजस्ट करते हैं। ठीक है जी। सीधा लेटेंगे, ये कंप्रेस करेंगे। ये तो याद है ना आपको? सर उठाएंगे, नीचे हाथ रखेंगे पेट पे, ज़ुबान दांतों में ना है, दांत आपस में जोड़ लीजिएगा। गर्दन ढीली, पेट नरम, लंबा सांस बाहर, दांत आपस में जोड़ लीजिएगा। कहाँ तक गया? कहाँ तक गया? चाइना स्किन था।
बिल्कुल ढीला। ये हिप को थोड़ा सा मज़ीद एक्टिवेट करेंगे। थोड़ा सा पुश करेंगे, पुश पुश पुश, ढीला, फिर पुश करेंगे, ढीला, फिर पुश करेंगे, ढीला, फिर पुश करेंगे, ढीला। अच्छा जी, आप नीचे हो जाएंगे और मेरी तरफ करवट ले लेंगे। थोड़ा नीचे, थोड़ा सा किनारे पे, इधर, शोल्डर रिलैक्स, गर्दन नीचे, हाथ इधर। ये हाथ एक इधर, लंबा सांस बाहर, ठीक है। अब इस तरफ कोने पकड़ लेंगे, लंबा सांस बाहर, बस, हाथ इधर ही, लंबा सांस बाहर, शोल्डर रिलैक्स। हाँ जी, अब जी हम ये एसी जॉइंट को एडजस्ट करेंगे थोड़ा सा। गर्दन ढीली, दूसरी तरफ, सर नीचे, बिल्कुल रिलैक्स्ड, लंबा सांस बाहर, ठीक है। सर नीचे, लंबा सांस बाहर, जी जनाब। जी फरीद साहब, कैसा रहा जी आपका सेशन? इट इज़ रियली ग्रेट एक्सपीरियंस फॉर मी दैट कि आपको पता है मैं आपके पास आता रहता हूँ। और ये बॉडी जो मैकेनिक्स उसके अकॉर्डिंगली बड़ा इंपॉर्टेंट है। बॉडी कॉन्टैक्ट स्पोर्ट्स के लिए तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आप रिलैक्स फील करते हैं, नर्वस सिस्टम आपका जो है वो रिलैक्स फील करता है, आप एक्टिव होते हैं थोड़ा सा। आई होप दैट कि जितने भी रेसलर्स हैं और बॉडी कॉन्टैक्ट स्पोर्ट्स के साथ मार्शल आर्ट स्पोर्ट्स के स्पोर्ट्समैन हैं, उनकी बॉडी अलाइनमेंट्स लाजमी करवानी चाहिए। और वंडरफुल एक्सपीरियंस विद यू, थैंक यू सो मच। किसी का दर्द वगैरह तो नहीं होती ना एडजस्टमेंट से? क्योंकि लोग ना वीडियो में देखते हैं कि बुकड़ा को हो रहा है, पता नहीं दर्द हो रही है, क्या हो रहा है। नहीं, ऐसा एक्सपीरियंस नहीं है, दर्द वगैरह तो नहीं होती, लेकिन आई फील कंफर्टेबल दैट के इट्स अ गुड एक्सपीरियंस फॉर मी। अच्छा, स्पोर्ट्स पर्सन के लिए आप क्या रिकमेंड करते हैं कि उन्हें किस तरह ये सेशन लेना चाहिए, कितनी दफ़ा लेना चाहिए, क्या आप कहते हैं? ये तो डिपेंड, तो कोच है ना, आप तो ज़्यादा अपनी गेम को समझते हैं। ये आप पे डिपेंड करता है। मेरे ख्याल में वीकली या 15 डेज, आफ्टर 15 डेज एक आध सेशन ये लाजमी होना चाहिए कायरो का, ताकि जो बॉडी रिलैक्सेशन या बॉडी मैकेनिक्स से, जैसे हम गाड़ी की ट्यूनिंग वगैरह करते हैं, सर्विस करते हैं, इस तरह आपको अपनी बॉडी अलाइनमेंट्स या इसकी ट्यूनिंग कराने के लिए लाजमी ये सेशन होना चाहिए। चलो, थैंक यू सो मच।